फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल रसूल किचन। आज मैं आपके साथ गुड़ पाक की रेसिपी शेयर करूंगी जो आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपको भी बहुत ही पसंद आने वाली है। ये बिना काजू बिना बादाम के मैंने ये रेसिपी तैयार की है। जिन लोगों को सर्दी जुकाम बार बार होता है वो गुड़ पाक का इस्तेमाल ज़रूर करें। फ्रेंड, सर्दियों में हमें रोज़ गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि गुड़ डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जूसी से गुड़ पाक बन के हमारा तैयार हुआ है। आप देख सकते हो। रेसिपी पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में प्रेस करिएगा। चलिए फ्रेंड, रेसिपी शुरू करें। गुड़ पाक बनाने के लिए फ्रेंड 50 ग्राम गोंद ले लिया है। गोंद जाड़ों में हड्डियों के लिए बहुत मुफीद होता है, जाड़ों में बहुत फायदेमंद होता है गोंद। गोंद का सबसे पहले हम पाउडर बना लेते हैं। पाउडर बनाने के लिए मिक्सी का जार ले लिया, गोंद ऐड कर देते हैं। गोंद का पाउडर बना के फ्रेंड हमने तैयार कर लिया है। पाउडर को प्याली में निकाल लेते हैं। 3 से 4 टीस्पून फ्रेंड देसी घी ऐड कर दें गोंद के पाउडर में। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। घी हमें जब तक गोंद में ऐड करना है जब तक ये अच्छा सा पेस्ट नहीं बन जाता गोंद का। घी थोड़ा कम है, 2 टीस्पून में और ऐड कर देती हूँ। अच्छे से गोंद में मिक्स कर लें। ये देखिए फ्रेंड, गोंद का पेस्ट बनाकर हमने तैयार कर लिया है। 5 मिनट के लिए पेस्ट को ऐसे ही रख देते हैं। फ्रेंड, हमने 5 मिनट के लिए गोंद को रेस्ट पर छोड़ दिया है जब तक हम गुड़ का सिरप तैयार कर लेते हैं। सिरप बनाने के लिए मैंने पैन ले लिया है। पैन में 1 कप गुड़ ऐड कर देते हैं। 1 कप पानी ऐड कर दें गुड़ में। गुड़ को मेल्ट होने तक पका लेते हैं। हमें कोई चाशनी वगैरह नहीं पकानी है गुड़ की। गुड़ को मेल्ट हो जाए बस इतना ही पकाना है। गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। गुड़ के सिरप को उठाकर साइड रख देते हैं। अभी फ्रेंड 50 ग्राम मैंने मखाने ले लिए हैं। मखानों को ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। फ्रेंड, मखानों को हमें जब तक ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि क्रिस्पी नहीं हो जाती। मखानों में सबसे अधिक कैल्शियम और फाइबर पाया जाता है जो कि हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। 2 टीस्पून 5 मगज ऐड कर देते हैं मखानों में। ये भी ड्राई रोस्ट कर लेते हैं 1 से 2 मिनट के लिए। मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, क्रिस्प हो चुके हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। मखानों को फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं। 5 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड गोंद के पेस्ट को रखे हुए। गुड़ का सिरप जो बनाकर हमने रखा था इसमें ऐड कर देते हैं। गुड़ का सिरप गुनगुना होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। अगर आपको ठंडा हो जाए तो गर्म कर लें। आधा टीस्पून दखनी मिर्च का पाउडर ऐड कर दें। दखनी मिर्च आंखों की रोशनी के लिए बहुत फायदेमंद होती है। आधा टीस्पून सौंठ का पाउडर डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। इसे मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लें गोंद को गुड़ के सिरप में। तो फ्रेंड, मैंने गेहूं का आटा ले लिया है। गेहूं के आटे को ड्राई रोस्ट कर देते हैं। जब तक अच्छे से खुशबू नहीं आने लगे तब अच्छे से फ्रेंड आटे का कलर चेंज नहीं हो जाता जब तक ड्राई रोस्ट करना है आटे को। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखें। आटे को अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, आटा हमारा अच्छे से भुन चुका है। कलर भी चेंज हो गया आटे का। हमने फ्रेंड गुड़ का सिरप बना के रखा था, ये ऐड कर देते हैं आटे में। छान के ऐड करें। गुड़ के छोटे छोटे चंक्स होंगे वो निकल जाएंगे। थोड़ा सा फ्रेंड इलायची पाउडर ऐड कर देते हैं खुशबू के लिए। अच्छे से आटे में मिक्स करना गुड़ के सिरप को। फिर मखाने का पाउडर ऐड कर देते हैं। मखाने और बीजों का पाउडर बना कर रखा था ये ऐड कर दिया। अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा देसी घी ऐड कर देते हैं जिससे गुड़ के पाक पर शाइनिंग भी आएगी और अंदर से सॉफ्ट भी रहेगा।
गुड़ पाक जमने के लिए फ्रेंड हमारा तैयार है। अब हम इसको जमा लेते हैं। गुड़ पाक जमाने के लिए फ्रेंड मैंने प्लेट को पहले ऐसे ही घी से ग्रीस कर दिया है। गुड़ पाक इसी में जमाऊंगी मैं। अच्छे से प्लेट में गुड़ पाक को फैला लें, कर लें। अच्छे से फ्रेंड चिकना करके फैला लें। 10 से 15 मिनट में ही जम के तैयार हो जाता है गुड़ पाक। थोड़े से मैं पोपी सीड के दानों से गार्निश कर देती हूँ, यानी कि खसखस के दानों से। 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। ये देखिए फ्रेंड, गुड़ पाक जमकर हमारा तैयार है। अब हम उनको कट कर लेते हैं। आप जैसे चाहो वैसे पीसेस में कट कर सकते हो, बहुत ही आसानी से कट हो जाता है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से जम चुका है। मैं चौकोर पीसेस में काट रही हूँ। एक एक करके सारे पीस निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे पीस बनकर तैयार हुए हमारे। ये फ्रेंड बहुत ही अच्छे से पाक हमारा जम चुका है। आप देख सकते हो पीछे से आगे से बहुत ही शाइनिंग पाक बना है हमारा। यहाँ सारे पीसेस हम निकाल के प्लेट में रखते आएंगे। ये देखिए फ्रेंड, गुड़ का पाक बनकर हमारा बिल्कुल तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस करिएगा।